उत्तर प्रदेश का सीट से उनको हटाइए, उनको वहाँ उत्तर प्रदेश में कोई काम नहीं है। क्यों नहीं है? अरे भैया वो प्रधानमंत्री है, प्रधानमंत्री का मटेरियल है वो लाल किला से आवाज आनी चाहिए जितना जल्दी। एक एक क्षण हमारा एक एक वर्ष बीत रहा है मेरे भाई। तो भाई जितना जल्दी हो सके लाल किला से आवाज आनी चाहिए। मैं योगी आदित्यनाथ बिल्कुल ईश्वर की सही। शपथ लेता हूँ। देखिए बड़े बड़े सहमत हूँ 100% इस बात से। चोर, जितना राष्ट्रद्रोही, देशद्रोही, गद्दार, रामद्रोही, सारे के सारे जय श्री राम। भाग जाएंगे।